ये रे भाई, आप लालबंद करबलाई मांग रहे थे, ये मिल जाएंगे फ़िलहाल पट्टे। ये पट्टा लालबंद करबलाई मांग रहे थे, ये मिल जाएंगे फ़िलहाल, ये 3 पट्टे। एक ये पट्टा, एक ये पट्टा मिल जाएगा। एक ये भाई, वो समझो दे दिए, काले वाले बात हो गई है उनकी। ये 2 पट्टे चाहिए हो तो बता देना मुझे, लालबंद करबलाई के साफ़ सुथरे पट्टे। ये बड़ा पट्टा, ये सेल्फ फीड पर, ये हफ्ता लेगा तकरीबन, हफ्ता 10 दिन सेल्फ होने में। ये मिल जाएंगे फ़िलहाल। ये भाई दोनों